एम्स सीआरई टाइपिंग टेस्ट के स्टूडेंट का आरकेसी पर स्वागत है। कुछ कन्फ्यूजन है स्टूडेंट के मन में कि सर बहुत अच्छा मारने के बाद भी हमारा जो स्पीड है वो 35 से नीचे चला जा रहा है और हम लोग फेल कर जा रहे हैं। आखिर ये पेनाल्टी वर्ड है क्या? हम इतना अच्छा टाइपिंग कर रहे हैं, 1700 से 2200 तक सर कर रहे हैं, पर फेल हो रहे हैं पेनाल्टी के चक्कर में। ये पेनाल्टी है आखिर क्या, ये बहुत स्टूडेंट को समझ में ही नहीं आ रहा है। तो ये सीआरई का नोटिस है जो उन्होंने स्किल टेस्ट के लिए 6 दिसंबर को निकाला था। इसके नोटिस में बहुत तरह का उन्होंने पॉइंट्स लिखा है, जहां पर कि पेनाल्टी के बारे में भी चर्चा है। तो मैं उसे इस वीडियो में लाके आपको दिखा रहा हूं कि कैसे वो करते हैं। देखिए, क्लियर लिखा हुआ कि सबसे ऊपर का पहला पॉइंट पढ़िए, पेनाल्टी ऑफ एरर और मिस्टेक फॉर ईच फुल मिस्टेक इज पेनाल्टी शैल बी 50 स्ट्रोक्स कैरेक्टर्स और 10 वर्ड। मतलब कि 5 स्ट्रोक्स को जब हम डिवाइड करेंगे 50 में तो वो 10 वर्ड बनेगा। ये क्लियर है कि एक मिस्टेक के लिए वो 50 स्ट्रोक्स आपके टाइप्ड में से माइनस कर देंगे। एकदम ध्यान से समझिए कि पेनाल्टी वर्ड वैसा बनेगा जो आपके एक गलती को 10 वर्ड में कन्वर्ट कर देगा। मतलब कि बहुत पेचीदा है इनका स्कोरिंग। नेट टाइपिंग स्पीड शैल बी एंड एक्यूरेसी शैल बी कैलकुलेटेड फॉर ईच कैंडिडेट। ग्रॉस टाइपिंग स्पीड, कि ग्रॉस टाइपिंग स्पीड जो आपका बनता है टोटल नंबर ऑफ स्ट्रोक्स कैरेक्टर्स टाइप्ड पर मिनट इग्नोरिंग द मिस्टेक, कि आप अगर मिस्टेक को इग्नोर करते हैं तो जो आपका स्ट्रोक्स है उसको हम डिवाइड करेंगे 5 से तो वो उसका वर्ड बनेगा। ठीक है, तो उसके हिसाब से जब वो वर्ड बनेगा तो वो हमारा 10 मिनट पर उसका स्पीड बनेगा। जैसे कि 2400 को अगर हमने भागा दिया 5 से तो वो 480 वर्ड बना, और 480 को जब हम 10 मिनट में कैलकुलेट करेंगे तो हमारा 48 का स्पीड बनेगा। और इन्होंने ये देखिए क्लियर लिखा कि नेट टाइपिंग स्पीड में उन्होंने 48 में सीधे उस पेनाल्टी को माइनस कर दिया, और बंदा का स्पीड जो है ना 48 - 14 = 34। मतलब कि स्टूडेंट फेल। ये देखिए रूल है जो मैंने उनके रूल को अपने रिजल्ट में फॉलो करता हूं और उसके हिसाब से निकालता हूं तो बहुत कम स्टूडेंट पास करते हैं। पहला रैंक है, उसका नाम है, फिर एड्रेस है, फिर टेस्ट का नाम है, उसके बाद टोटल स्ट्रोक्स जिसको फिर भागा देंगे 5 से तो वो आपका बनेगा टोटल वर्ड। यहां पे एरर लिखा हुआ है, एरर अगर 8 है तो वो मल्टीप्लाई होकर पेनाल्टी में कन्वर्ट होकर वो लगभग 16 बन जाता है। और जब हम उस को यहां से फॉलो करते हैं, उसके ग्रॉस में पेनाल्टी को माइनस करते हैं तो हमारा 38 - 18 की 38 स्पीड होने के बाद भी पेनाल्टी के चलते हमारा 20 हो गया। तो आपको बेस्ट सजेशन देता हूं कि इस टाइपिंग में पेपर टू स्क्रीन टेस्ट होगा पहला। दूसरा बैकस्पेस इनेबल है, तो बैकस्पेस इनेबल है तो हम गलती नहीं होने देंगे। गलती अगर होता है साथ में सुधारिए ताकि हमें पेनाल्टी का चक्कर नहीं लगे। हम 1750 ही मारेंगे, 1770 मारेंगे, पर एक्यूरेसी 100% लेके चलेंगे। मैं जो कंपाइल्ड रिजल्ट टेलीग्राम ग्रुप में बनाता हूं, हर दिन रात में 9:30 में डालता हूं, उसका मैंने यहाँ पे एक वीडियो भी लगाया है जिसमें कि आपको शो करवा रहा हूं कि आपका कैसा स्पीड है, पेनाल्टी के चक्कर में आपका जा रहा है। तो भाई बैकस्पेस इनेबल है, बहुत कम स्टूडेंट है कि जो पास होते हैं। मुश्किल से 20-25 स्टूडेंट का आता है रिजल्ट ग्रीन में कभी कभी कि हाँ आप पास हुए। मतलब ओवरऑल फेल का पोजीशन इसमें बहुत ज्यादा है। तो आपको बेस्ट सजेशन दे रहा हूं, एग्जाम अभी नजदीक है, बस 2-3 दिनों का अंतर है, आपका रिजल्ट एग्जाम होने वाला है। तो भाई आपके पास बैकस्पेस इनेबल है, आप उसका यूज करें और एक्यूरेसी पे ध्यान दे करके रिजल्ट अपना निकालिए। क्योंकि जब तक कि आप एक्यूरेसी मेंटेन नहीं करेंगे आपका पास में नहीं आ पाएगा। बहुत बड़ा पोजीशन है ये पेनाल्टी का, तो आपको इस पेनाल्टी के हिसाब से अपने आप को मेंटेन करना है। सीधा बात है कि जब आप टाइप कर रहे हैं तो गलतियों को साथ में सुधारते जाइए।
रूल बनाइए, फास्ट टाइप, फास्ट एडिट, लेट सबमिट। ठीक है, टाइम 10 मिनट आपको मिलेगा ही मिलेगा, ये नहीं कि वहां पे टाइम नहीं मिलेगा, हमको कम मिलेगा या अगला को ज्यादा मिलेगा, सबको बराबर टाइम मिलेगा। तो उस टाइम को यूज करना है। पेपर जो वहां पर मिलेगा, पिछले बार भी जो दिल्ली एम्स का टाइपिंग हुआ था वो पेपर मोड था, पेपर टू स्क्रीन। इसमें भी स्टूडेंट बहुत कंफ्यूज हैं कि सर नहीं ऑन स्क्रीन नहीं होगा। भाई वो अपना अपना रूल है। एम्स भोपाल अभी जस्ट एग्जाम हुआ, उन्होंने टीसीएस को दिया, टीसीएस ने ऑन स्क्रीन टेस्ट लिया। मैटर भी वहां पे हाईलाइटेड थे, सारा चीज वहां दिख रहा था, गलतियां जो हो रही थी वो रेड में जा रहा था, जो सही हो रहा था वो ग्रीन में बन रहा था। तो ये सारा चीज वहां पे फॉलो था। ये देखिए एक स्टूडेंट ने 0 एरर किया। तो बहुत तरह का चीज है कि आपको इस वीडियो को मैं इसलिए दिया हूं कि आप अपना बेस्ट बनाइए। वीडियो को एक बार नहीं 2-3 बार समझिए, पेनाल्टी पे समझिए। मैं टाइप करने के लिए बता के जरा वो चीज कीजिए कि फास्ट टाइप करेंगे, फास्ट एडिट करेंगे, लेट सबमिट करेंगे, क्योंकि इस एग्जाम में बैकस्पेस इनेबल है। एक्यूरेसी और इरर रिलैक्सेशन पे बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं, तो भाई उन्होंने ये कहीं नहीं लिखा कि हम इरर रिलैक्स करेंगे, एक्यूरेसी में कुछ कम करेंगे, कहीं नहीं लिखा है। उनका कहना है हमको 35 स्पीड चाहिए, 10 मिनट के अंदर 35 नेट WPM चाहिए उन्हें। आपको मेंटेन करना है, कैसे मेंटेन करेंगे? टाइपिंग आसान नहीं है इनका, थोड़ा सा धैर्य से अगर देंगे तो आपका काम बनेगा। इस वीडियो में ये डिस्प्ले लास्ट तक होगा, पर मैं अब इसको एंड करता हूं और आपको यही समझा रहा हूं कि पेपर से प्रैक्टिस कर लीजिए, मौका नहीं चूकिए। अगर आपका स्पीड 1800, 1900, 2000 होकर के भी फेल कर रहे हैं तो यानी कि आपके पास स्पीड है, एक्यूरेसी आप मेंटेन नहीं कर रहे हैं, इसलिए प्रॉब्लम हो रहा है। एक्यूरेसी को मेंटेन कीजिए, आपका काम बन जाएगा। यही आपसे एक रिक्वेस्ट है आरकेसी का कि आपके स्पीड रहने के बावजूद भी अगर आप यहां पे पास नहीं कर रहे हैं तो ये बहुत बड़ा बात है। आपको बार बार समझा रहा हूं, स्पीड को थोड़ा सा स्लो करके, एक्यूरेसी पे फोकस करके 1750 से हमेशा ऊपर लेके जाइए। आप 1770, 80 तक कवर कीजिए। बार बार बता रहा हूं भाई, एक्यूरेसी बेस्ड टेस्ट है ये। स्पीड और एक्यूरेसी दोनों मेंटेन करेंगे तो ये एग्जाम पास करेंगे। उसके बाद भी अगर कोई कंफ्यूजन है वीडियो पे कमेंट करना, मैं आपको सपोर्ट दूंगा। ये पेनाल्टी के लिए बहुत स्टूडेंट कंफ्यूज हो रहे थे, लास्टली फिर से मुझे इस वीडियो में लाके आपके रिजल्ट के साथ समझाना पड़ा। अगर इस एग्जाम को पास करना है तो बाबू एक्यूरेसी पे ध्यान देना होगा, इसके अलावा कोई सोल्यूशन नहीं है।